बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत दिनों बाद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। गर्मियाँ थीं, कोई वीडियो नहीं बना सका। फिर सर्दियाँ आईं, कुछ मसरूफियात ऐसी थीं, कोई वीडियो नहीं बन सकी। आज दिल किया कि आपके साथ थोड़ा सा अपना डेयरी फार्म शेयर करूँ। पहले भी शायद किसी वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि बुनियादी तौर पर मैं एक डेयरी फार्मर हूँ, वैसे फार्मर हूँ। तो आज मैं डेयरी फार्म पे मौजूद हूँ। पूरा दिन है मेरे पास, इंशाल्लाह पूरे दिन की मसरूफियात डेयरी फार्म की मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये अलिया उमर मेरे साथ आई हुई है आज, और उसकी शरारतें जारी हैं आज पूरे डेयरी फार्म पे। तो चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये मेरा डेरा है, ऑफिस समझ लें, जैसे कि एक डेरा होता है मेहमानों के लिए, वो समझ लें। तो ये एक छोटी सी गाड़ी है मेरे पास अपने सफ़र के लिए। तो मैं आज का व्लॉग शुरू करता हूँ। पहले आपको ये डेरे का सिस्टम दिखाता हूँ, तो उसके बाद डेयरी फार्म। इंशाल्लाह आज पूरा दिन एक डेयरी फार्म पे गुजारेंगे और देखेंगे कि डेयरी फार्म की मसरूफियात कैसी होती हैं और क्या क्या किया जाता है वहाँ। जो हम दूध पीते हैं वो हम तक किस तरह से पहुँचता है। ओके जी, शुरू करते हैं आज का व्लॉग। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को दबाइए, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने प्यारे दोस्तों के साथ। ये डेरे का गेट है जहाँ से दाखिल होते हैं। साथ ही ये खाली जगह हैं गाड़ियाँ वगैरह पार्क करने के लिए। एक ग्रासी प्लाट है। ये हाइब्रिड गुलाब है जिसमें ये पिंक है, रेड गुलाब है, ब्लैक, फिक्स के पौधे हैं, येलो, मल्टी कलर गुलाब्स। ये भी मल्टी कलर में ही है और डिज़ाइन का। और ये हैं जी देसी गुलाब, खुशबू वाले। 3 कमरे हैं, 2 बाहर एक अंदर की तरफ है। स्टोर रूम बना हुआ है। ये ट्यूबवेल है, ट्रैक्टर पे चलाया जाता है इसे। एक छोटा सा ग्रासी प्लाट साथ ही और है। ये उल्टे शौक के पौधे लगे हुए हैं, साथ में ये रेड पत्ती और दरांटा मिक्स करके लगाया हुआ है, जिससे ये बाड़ बनाई गई है। तो अब हम चलते हैं डेयरी फार्म की तरफ। ये जी डेयरी फार्म है। बहुत खुला एरिया है, तकरीबन 1.5 एकड़ से ज़्यादा इसका रकबा है। कोनों के पौधे लगे हुए हैं साइडों पे। ये जी
मारजीवन इसका नाम है। ये जी मेन एरिया शेड। टोका मशीन, वाटर पंप। ये फर्श ताज़ा ताज़ा धोया गया है, साफ़ किया गया है। ये सैलरी डाला हुआ है गायों को। कुछ खा रही हैं, कुछ देख रही हैं, कुछ रेस्ट कर रही हैं। इस तरफ दूध वाली गायें हैं जो दूध देती हैं। और ये जो बाहर बैठी हैं, अभी ये सफाई की है इन्होंने, खोला नहीं है इनको। पानी वगैरह भरा रहे हैं। ये सामने पानी का इंतज़ाम है, वो भी पानी का इंतज़ाम है। ये सामने जो कमरे हैं ये भी नौकरों की रिहाइश के लिए हैं और एक स्टोर रूम है। ये हैं प्रेग्नेंट और बछड़ियाँ जो हैं हिफर्स, ये वो हैं। ये सब बाहर बैठी हुई हैं अभी। ये मक्की आई हुई है तोड़ के, मक्की की छलियाँ। वो भैंसे हैं जी सामने, चंद एक भैंसें रखी हुई हैं दूध के लिए। ये अब साथ में तूड़ी मिक्स का हो रही है साइलेज में। अब इसमें सब चारा मिक्स किया जाएगा। 70% साइलेज और 30% सब चारा इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल। और उसमें 20 किलो चारे और साइलेज में 1 किलो तूड़ी।
ये चंद भैंसें रखी हुई हैं। चारा वगैरह लाने के लिए रेड़ा और बैल है। ये चुवाई का टाइम हो चुका है। 3 टाइम डेली चुवाई करते हैं, दिन के 1 बजे, रात के 8 बजे और सुबह 5 बजे। ये 1 बजे वाली चुवाई है। चंडे खां मशीन के ज़रिए चुवाई कर रहा है। इस पूरे दूध को चोने और कंपनी तक पहुंचाने के पूरे प्रोसीजर में कहीं भी हाथ से या कोई बैरूनी चीज़ नहीं टच होती दूध के साथ। मशीन के ज़रिए दूध निकाला जाता है और फिर इस बाल्टी जो दरमियान में नज़र आ रही है, इसको उठा के चिल्लर में डाल दिया जाता है सीधा। ये चिल्लर है, इसमें दूध डाला जाता है। फिर इस चिल्लर से जो है कंपनी की गाड़ी आती है और यहाँ से निकाल के ले जाते हैं। फिर टेस्ट करने के बाद दूध के फिर इंशाल्लाह कभी टाइम मिला तो आपको दूध किस तरह आगे कंपनी की गाड़ी में शिफ्ट होता है वो भी दिखाएंगे, और किस किस्म के टेस्ट लगाते हैं दूध के वो भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।